नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों अब मैं मशीन के बारे में, नॉइज़ जो आ रही है मशीन, उसके बारे में मैं बताने वाला हूं। तो दोस्तों, मशीन में नॉइज़ कब आती है? जब कस्टमर को समझ में नहीं, तो उनको अच्छे से प्रोग्राम बताया नहीं जाता, तो कोई भी प्रोग्राम पे डाल के कपड़े को वॉश करते हैं। तो दोस्तों, इस मशीन में 6.5 kg का इनका मशीन है। इन्होंने कपड़े इतना ठूस के भरे थे। इन्होंने कंप्लेन किया कि बोला मेरे मशीन से आवाज़ आ रहा है। तो मैंने इनके घर पे पहुंचा, जाके देखा इनके घर ड्रम में पूरे कपड़े ही ठुसे हुए थे, थोड़ा सा भी जगह नहीं था। तो मैंने उनको समझाया अच्छे प्रॉपर तरीके से। तो अभी फाइनली देख सकते हैं, ये मेरा हाथ यहाँ पे इनके घर पे मैं था, मेरा हैंड दिखा आपको। तो दोस्तों, जब भी आप कस्टमर के घर पे जाए, उनको यही सजेशन दे, प्रोग्राम के हिसाब से मशीन यूज करेंगे, सबसे बेस्ट मशीन आपकी चलेगी। अगर कैपेसिटी से ज़्यादा आप कपड़े डालेंगे तो मशीन वाइब्रेट मारेगी। तो प्रोग्राम के हिसाब से ही कपड़े आपको वॉश करना है। अदर प्रोग्राम पे आपको हैवी कपड़े नहीं डालना है। जब भी आपको डालना है तो प्रोग्राम के हिसाब से ही कपड़े डालना है। तो दोस्तों, देखते रहिएगा, जो भी नॉइज़ आ रहा है इसमें आप खुद देख के समझ सकते हैं नॉइज़ कैसा आ रहा है। ठीक, आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए, कपड़ा कम से कपड़ा इसीलिए बोल रहा हूँ, कपड़े कम डालिए। ज़्यादा कपड़े डालेंगे आवाज़ आएगा ज़्यादा। 15-16 कपड़े नहीं डालना इसमें कपड़े आएंगे। 6.5 kg का मशीन है।